हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी यूट्यूब चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले कफ की ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं ऐसी ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ कि जिनके जरिए आप कफ की ट्रीटमेंट घर बैठे ही कर पाओगे, बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के और बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट से यह थेरापी बताने वाला हूँ। दोस्तों, पहले जान लेते हैं कि कफ एग्जैक्टली होता क्या है। दोस्तों, कफ हमारे शरीर का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है कि जिनके जरिए हमारे फेफड़े में, हमारे लंग्स में जो भी टॉक्सिन्स जम गए उनको बाहर निकालने का एफर्ट शरीर करता है, जिससे शरीर को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंच पाए। इसलिए कफ जो प्रोसेस है वो हमारे लिए, हमारे शरीर के लिए अच्छी बात मानी जाती है। अगर कफ को हम स्टॉप कर देंगे तो जो भी कफ मटेरियल है वह हमारे फेफड़े में जम जाएगा और लंबे समय के बाद वह अलग अलग लंबी बीमारियां पैदा करता है, जैसे कि अस्थमा और अलग अलग जॉइंट्स पेन और बहुत सारी ऐसी बीमारियां पैदा करता है। इसलिए कफ अगर हो रहा है तो उनको रोकना नहीं है, पर यहाँ पर हमें हमारे फेफड़े को स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि वह कफ को इजीली बाहर निकाल पाए। हमारे शरीर में जो भी ठंडी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर गर्मी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर हमारे शरीर में जो भी ज़्यादा कफ बढ़ गया है वह ज़्यादा नहीं बने, वैसी प्रोसेस शुरू कर देनी है, वैसी ट्रीटमेंट करनी है। तो यहाँ पर हमें जो यहाँ पर मैं ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ वह कफ को रोकने के लिए नहीं है, पर वह कफ को कैसे आप इजीली बाहर निकाल पाओगे और थोड़े दिनों के बाद वह कफ, आपका कफ की जो प्रोसेस है, आपका कफिंग हो रहा है वह बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर पहले जान लेते हैं कि कफ क्यों होता है। कफ के जो मेन 4 रीजन है वह इस तरीके के हैं। अगर शरीर में ज़्यादा ठंडी बढ़ गई है तो इनकी वजह से कफ होता है। अगर शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो इनकी वजह से होता है। अगर हमारे फेफड़े की जो ताकत होती है वह कम हो गई है, फेफड़े ड्राई हो गए, तो उनकी वजह से कफिंग होता है हमें। अगर हमारे शरीर में ज़्यादा कफ बन गया है, ज़्यादा टॉक्सिन जम गया है, तो उनकी वजह से भी हमें कफिंग होता है। तो यह मेन 4 रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर यह 4 अलग अलग जो रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग हो रहा है, तो उनके सिम्टम भी आप में अलग अलग दिखेंगे। तो उनके हिसाब से, जैसे आपके सिम्टम है उनके हिसाब से आपको पता चलेगा कि कौन से रीज़न की वजह से आपको कफिंग हो रहा है। तो पहले आपको अपने सिम्टम जान लेने हैं, फिर आपका कौन सा रीज़न है वह जान लेना है। इनके बाद आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट के द्वारा इनकी ट्रीटमेंट करनी है। तो इसीलिए यहाँ पर हम अलग अलग रीज़न के लिए अलग अलग एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आपको अलग अलग वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, जो पहला रीज़न है कि अगर शरीर में कोल्ड ज़्यादा बढ़ गई है, शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है, तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि हमें फीवर आता है ठंडी के साथ, यानी कि शिवरिंग फीलिंग आती है, हमें ठंड लगती है, वैसा फीवर होता है। इनके बाद हमें कफिंग होता है, हमारे शरीर में बहुत ही ज़्यादा कफ जम जाता है, हमें हेडेक होता है, हमारे नाक बंद हो जाते हैं, हमें रनिंग नोज होता है। तो अगर ऐसे सिम्टम है तो आपको पता चल जाएगा कि आपको जो कफ हो रहा है वह ठंडी की वजह से हो रहा है, आपके शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है। अभी जो दूसरा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो उनकी वजह से अगर आपको कफिंग हो रहा है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि आपको फीवर भी होगा, पर फीवर में आपको ठंडी नहीं लगेगी, आपको शिवरिंग फीलिंग नहीं होगी। आपको इनके साथ ज़्यादा प्यास लगेगी, थ्रस्ट लगेगा। इनके साथ जो कफ में लिक्विड निकल रहा है वह बहुत ही गाढ़ा होगा और पस जैसा होगा। तो आपको पता चल जाएगा कि अगर आपको कफिंग हो रहा है तो वह हीट बढ़ने की वजह से हो रहा है। अभी जो तीसरा रीज़न है वह है, हमारे लंग की ड्राइनेस बढ़ गई है, हमारे लंग की कैपेसिटी कम हो गई है। तो इनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। इसमें जो कफ निकलता है उसमें लिक्विड निकलेगा, वह बहुत ही कम मात्रा में निकलेगा लिक्विड। हमें फीवर होगा, पर फीवर हमें दोपहर के बाद ही आएगा। हमें जो स्पुटम निकलता है उसमें कभी कभी ब्लड भी आ सकता है। हमारा जो गला हो सूख जाता है और वह ड्राई हो जाता है। तो ऐसे अलग अलग सिम्टम अगर आपको हो रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी फेफड़े की कैपेसिटी कम हो गई है, फेफड़े में ड्राइनेस आ गई है। अभी जो चौथा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा कफ जम गया है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। पहला तो आपके कफ में जो स्पुटम निकलेगा वह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में स्पुटम निकलेगा, आपकी भूख मर जाएगी,
आप में चुस्ती आने लगेगी, आप पूरा पूरा दिन आलस में रहोगे, लेजीनेस फील करोगे। और यह कफ नॉर्मली विंटर में होता है, तो आपको पता चल जाएगा जो आपको कफिंग हो रहा है वो आपके शरीर में ज्यादा कफ की मात्रा बढ़ने की वजह से हो रहा है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि अलग अलग रीजन में अलग अलग सिम्टम आपको दिखेंगे, तो इनके हिसाब से आपको पहले अपना रीजन फाइंड आउट कर लेना है। फिर इनके बाद वह रीजन के हिसाब से यहाँ पर मैं आपको जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताने वाला हूँ वह पॉइंट के द्वारा आपको ट्रीटमेंट करनी है। तो आपका कफ थोड़े ही दिनों में पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। लंग्स में जो भी एक्स्ट्रा कफ जम रहा है वह पूरा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम अलग अलग वीडियो में यह एक्यूप्रेशर पॉइंट से जानेंगे अलग अलग रीजन के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर पहला रीजन जो है वह है कोल्डनेस की वजह से अगर कफ हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर कोल्ड और हीट की वजह से जो कफ हो रहा है उनके जो एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह दोनों में एक ही रहेगी, इसलिए हम यह वीडियो में जानेंगे अगर आपके शरीर में कोल्ड बढ़ गई है या तो फिर हीट बढ़ गई है तो इनका एक्यूप्रेशर थेरेपी से आप किस तरीके से ट्रीटमेंट करोगे। तो यहाँ पर आपको मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगा, उनका लोकेशन बताऊंगा और यह एक्यूप्रेशर पॉइंट को आपको किस तरीके से प्रेस करना है वह प्रोसीजर आपको मैं बताने वाला हूं। तो फिर जान लेते हैं। तो दोस्तों जो पहला पॉइंट है वह हमारे हाथ के ऊपर की सरफेस पर फोरआर्म पर मिलेगा। तो इनके लिए आपको पहले रिस्ट लाइन फाइंड आउट कर लेनी है। रिस्ट लाइन में जो थंब साइड का एंड होता है वह थंब साइड का एंड आपको मार्क कर लेना है। अभी यह थंब साइड का जो एंड है वहां से आपको 2 फिंगर ऊपर फोरआर्म पर जाना है। यह हो गया हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट। फिर से जान लेते हैं, रिस्ट लाइन आपको फाइंड आउट कर लेनी है। रिस्ट लाइन में जो थंब साइड का एंड होता है वहां से 2 फिंगर ऊपर आप जाओगे तो यह हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इनको इस तरीके से आप जिमी नाम का टूल होता है, इनसे आपको 2 से 3 मिनट के लिए दबा के रखना, या तो फिर आप गोल घुमाइए सर्कुलर मोशन में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, फिर इनको आप पंपिंग करिए 10 से 15 बार, ऐसे दबाइए छोड़िए दबाइए छोड़िए। इनके बाद का जो दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह भी हमें इस तरीके से फोरआर्म पर ही मिलेगा। इसके लिए आपको जो हमारी एल्बो होता है, कोनी होती है, वहां पर ऐसी क्रीज होती है, इनका आपको सेंटर पॉइंट लोकेट कर लेना है। इनसे आपको थोड़ा बाहर जाना है। हमारा जो थंब होता है वह डायरेक्शन में थोड़ा सा एक उंगली आपको बाहर जाना है। तो यह हो गया हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट। इनको भी आपको इस तरीके से दबाना है छोड़ना है, दबाना है छोड़ना है, पंपिंग करना है, फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए दबा के रखना है, फिर इनको सर्कुलर मोशन में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। इनके बाद का जो तीसरा पॉइंट है वह भी हमें हाथ में मिलेगा। वह हमारे इंडेक्स फिंगर और थंब के बीच में जहाँ पर 2 हड्डी एक दूसरे से मिल जाती है वहाँ पर वेब स्पेस बनता है, इस तरीके से ट्रायंगल बनता है। तो वह हमारा तीसरा पॉइंट है। इनको आप इस तरीके से थंब से भी प्रेस कर सकते हो, इस तरीके से सर्कुलर, फिर उल्टी डायरेक्शन में, फिर इनको पंपिंग कर सकते हो। इनको फाइंड आउट करने का दूसरा तकनीक है, आप अपने हाथ की फिस्ट बना लीजिए, फिर थंब को ऊपर रख दिए, जहां पर आपको इस तरीके से सबसे ज़्यादा उभरा हुआ हाईएस्ट पॉइंट मिलता है वह पॉइंट हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट हो जाएगा। फिस्ट बना लेनी है, थंब को ऊपर रख देना है, जो हाईएस्ट पॉइंट मिलेगा वह हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट हो जाएगा। इनको इस तरीके से आप जिमी नाम का जो एक्यूप्रेशर टूल होता है इनसे भी आप इनको प्रेस कर सकते हो। ऐसे सर्कुलर मोशन में आपको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है, फिर इनको आप पंपिंग करिए 10 से 15 बार, या तो फिर यह पॉइंट को आप 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरीके से दबा के रख सकते हो, या तो फिर आप थंब से भी ऐसे एक्यूप्रेशर दे सकते हो। इनके बाद का जो पॉइंट है वह हमारे स्पाइन पर मिलेगा। हमारे फेफड़े यानी कि लंग के पीछे जो स्पाइन होता है, जिनको थोरेसिक स्पाइन बोला जाता है, यह हमारे गर्दन के नीचे और कमर के ऊपर का पूरा स्पाइन होता है। यह स्पाइन के आजू बाजू 2 उंगली बाजू पे आपको जाना है। स्पाइन के 2 उंगली बाजू पर दोनों साइड पे हमें पॉइंट मिलेंगे, तो यह पॉइंट को हमें खुद ही दबाना है। तो इनके लिए हम यहाँ पर टेनिस बॉल का इस्तेमाल करेंगे। अगर एक टेनिस बॉल्स का इस्तेमाल करोगे तो आप पहले एक साइड के पॉइंट दबा लीजिए, फिर दूसरी साइड के पॉइंट दबा सकते हो। पर अगर आपको दोनों साइड के पॉइंट साथ में दबाना तो इस तरीके से दो टेनिस बॉल को आप टेप से जोड़ दीजिए, ताकि स्पाइन के आजू बाजू के दोनों साइड के पॉइंट है वह आप एक ही साथ में दबा पाओगे। तो जान लेते कि कैसे आपको दबाना है। तो पहले हम एक टेनिस बॉल से जान लेते हैं। तो आपका जो स्पाइन होता है, लंग के पीछे वाला स्पाइन, थोरेसिक स्पाइन, उनके स्पाइन के
2 उंगली बाजू पे टेनिस बॉल को रख देना है, दोनों साइड बारी बारी, फिर इनके ऊपर हमारे बॉडी को रोल करना है। तो इस तरीके से आप 2 से 3 मिनट के लिए रोल करिए। अभी साथ में दोनों साइड के पॉइंट को दबाना है। तो इस तरीके से आपको जो हमने टूल बनाया था 2 टेनिस बॉल को जोड़ के, टेप से जोड़ के, वह टूल को हमें हमारा जो स्पाइन है वहाँ पर रख देना है, लंग के पीछे वाला थोरेसिक स्पाइन, फिर हमारी बॉडी को इनके ऊपर रोल करना है। 2 से 3 मिनट के लिए इस तरीके से आपको रोल करते रहना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लंग के पीछे के जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव पॉइंट होते हैं वह सब एक्टिवेट कर पाओगे। दोस्तों इस तरीके से यह सभी पॉइंट को अगर आप प्रेस करोगे तो 2 या 3 दिन में आपका कफ बंद हो जाएगा। अगर आपके कफिंग की तकलीफ ठंडी बढ़ने की वजह से या तो शरीर में गर्मी बढ़ने की वजह से हुआ है तो दोस्तों आशा रखता हूँ कि आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फायदा मिल पाए। ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।